गुड मॉर्निंग। तो मैं दोनों साइड से बैग लेके जा रहा हूँ फिर से बच्चे का स्कूल। और ये देखिए, ये श्रेया हाथ में खाना लेके जा रही है, मतलब पूरा प्रोसेस रास्ते में ही चल रहा है। अच्छा, बस मिस तो नहीं हो गया ना? हम लोग एकदम पॉइंट में पहुंचते हैं, एकदम वो वाले। पीछे देख रहे हैं कि क्या हो रहा है। सो 1 मिनट इधर ना 1 मिनट उधर, एकदम पॉइंट पे हम लोग पहुंच जाते हैं और उसके बाद बस आती है। हाँ, ये देखिए खाना लेके एकदम रास्ते पे ही वो ब्रेकफास्ट लेके भागना पड़ता है। मेरी छोटी बेटी ऐसी है, बहुत स्लो खाती है। और मोटी बेटी कैसे? खा लिया। वाह 5 मिनट में 2 रोटी। वाह वाह वाह। चलिए, बस है ना अभी या निकल गई बस? देखो आ रहा बच्चे। चलिए, तो पहुंच गए हम लोग स्टॉपेज में, फर्स्ट क्लास। ना आराम से दौड़ा चुका। हम्पी टाइम, ओ हम्पी टाइम, पूरा हम्पी टाइम। चिंबू हम्पी टाइम। देखिए तो बस आ रही है अब इधर। क्यों छड़े थे? चलो बस आ गए, बस आ गया। तो हम लोग जा रहे हैं दही लेने सुबह सुबह ठंड में। कड़ी बनाना है मैडम को आज, अच्छा लगेगा। और गोभी का पकौड़ा बहुत बढ़िया, कड़ी में डाल के गरम गरम एकदम चावल। हाँ। और अभी मेरा 8 बजे से सेशन है, 8 से 9। अभी थोड़ा टाइम है। हाँ, ठंड तो भयंकर वाला। 8 से 9 सर बोलने का बोल रहा है, वैसे तो 8 से 9 की जगह 10 साढ़े 9 बिकॉज जाता है। आई लव ट्रेनिंग्स। मैंने ऐसे का बोला कि मुझे यकीन नहीं हो रहा। गैस तुम्हारा कैमरा था। तो आ गए घर पे, मेरा सेशन भी कंप्लीट हो गया। आके और बहुत टाइम हो गया। हाँ, बहुत टाइम हो गया। मैडम यहाँ पर लग गई झाड़ू पोछा के लिए। क्यों आज अचानक? वो आके ही छुट्टी, उन्हें आके छुट्टी नहीं लिया है एक्चुअली। मैंने रखा था लीव है आज, 8 तारीख से मैंने रखा था उनको। तो मेरे को स्टार्टिंग के दिन ही बोल दिया था कि दीदी मैं ना मंगलवार को छुट्टी लूंगी। मैंने कहा कोई नहीं, तो महीने का एक छुट्टी बनता है, कोई नहीं। तो अब ठेकुआ खाएंगे, इन्होंने ठेकुआ बनाया। पूरी भी है। पूरी भी है, तो ठेकुआ खाते पहले। मेरा खाना हो गया, आप खा लीजिए। ये देखिए श्रेया ने बना के रखा है एकदम ठेकुआ, क्रिस्पी क्रंची। तो मैंने कल भी खाया था, आज भी लेता हूँ 2। सो दिस इज बिहार फेमस ठेकुआ, बहुत अच्छा लगता है। बढ़िया। और पीछे का पहाड़ अब धीरे धीरे अब खत्म होगा, अब उसका फाइनल स्टेज आने वाला है। सो अब ले लिया हमने टेस्टलेस ग्रीन टी, जिनका कोई टेस्ट ही नहीं है बट हेल्दी है। तो मैडम बोल रही थी वो वाला मिल्क टी बनाने के लिए। मैंने सोचा पूरी के साथ खाते नहीं, हैं। तो हम सोचे कि चलो पहले ग्रीन टी पीते हैं बिस्किट के साथ, और फिर बाद में लेंगे पूरी। कड़ी ये आज, हाँ आज देखे ये चौंपो का के ना झपट पड़ेगी इसी पे। कड़ी बहुत अच्छा लगता है। और इधर है पकौड़े, पत्ता गोभी का पकौड़ा। पत्ता गोभी के पकौड़ा। और उसके बाद आएगा अभी ये होने वाला है बीट गाजर का जूस। ये बहुत ही मतलब कैसा पीना पड़ेगा। तो ये मैडम को बहुत अच्छा लगता है बीट और गाजर का जूस। चलिए तो इसको बनाते हैं, बीट और गाजर। बीट को हम लोग चुकंदर भी बोलते हैं। सभी लोग बोलते हैं, हम लोग बीट बोलते हैं, बट इसका एक्चुअली नाम है चुकंदर। चलिए बनाते हैं जूस।
आज एक्वेरियम में रात हो गया है उन लोगों का, फिश लोगों के लिए। नहीं सर का ऐसे आज वो लोग इंटरनेशनल टाइम में है, मतलब वो वाले टाइम पे जहाँ पर अभी रात हो रही है। कि इनका जैसे जो मन होता है उन लोगों के साथ वैसे ही। एक्चुअली प्लग की कमी है यहाँ पर, मतलब जहाँ पर 5 लगाना था प्लग वहाँ 10 लगा हुआ है। खाओ खाओ बीटा जो এখন फ्रेश পাওয়া যাবে। मैडम का इधर ब्लॉगिंग चल रहा है देखिए। আর স্যারের মেমোরি ফুল হয়ে গেছিল দিয়ে আবার ওটাকে ডিলিট করে করছে। তো চলো নাও चलिए cheers করো, cheers। खतरनाक Cheers। वो वाला एनिमल। এটা इसको हम छोड़ नहीं सकते ना, ये टूट के जाएगा। तो ये एनिमल स्टाइल, नहीं एनिमल हो गया देसी स्टाइल में। चलिए तो खाइए, मैं हम खाने के लिए मोटिवेट कर रहे हैं फ्रेंड्स। पीने के लिए है। सॉरी हम लोग बंगाली में एक्चुअली खाना ही बोलते हैं सब हम चीज़ पानी को। भी खाते हैं। ये भी खा गए हम लोग। हम लिक्विड हो चाहे सॉलिड हो हम खाते हैं, पीते नहीं हैं। बिल्कुल। तो खैर हमारे बंगाली में जैसे बच्चों को प्यास लगता है तो आके यही बोलेंगे कि मम्मा पानी खाना है। जैसे नॉन बंगाली में हम क्या कहते हैं पानी पीना है, बट बंगाली में होता है माँ जल खाबो। तो बस ये है कि फ्रेंड्स मजाक तो ठीक है लेकिन सीरियस भी मतलब होना पड़ेगा। बहुत हेल्दी होता है ये बहुत हेल्दी होता है और पता भी है सबको कि हेल्दी होता है। हाँ ये पता ही है लेकिन हम इसलिए बोल रहे कि मेरे खुद को ना हीमोग्लोबिन का मुझे प्रॉब्लम शुरू से है, अभी से नहीं है, शुरू से ही है। तो बड़ी बेटी के टाइम तो मुझे ब्लड लगा था क्योंकि दोनों ही मेरा ऑपरेशन से है, दोनों बच्ची। छोटी के टाइम बिल्कुल नहीं लगा था, सर के दया में। सर का ये रेगुलर चल रहा था उनका। हाँ मैं पी नहीं पाती थी, सर ऐसे जोर जबरदस्ती बोले पीना ही पड़ेगा। फिर मैं सोचती थी हाँ पी लेती हूँ क्योंकि ब्लड लेने में ना बहुत टाइम लगता है। एक बॉटल ब्लड लेने में शाम के नहीं 12 बजे स्टार्ट किया था, रात के 10:30 11 बजे खत्म हुआ क्योंकि ब्लड मोटा होता है ना, वो बहुत धीरे धीरे जाते हैं। सभी बच्चों का आने का टाइम अभी बचा हुआ है, थोड़ा सा कुछ देर में आ जाएंगे। है टाइम है बिल्कुल। तो चलिए खाना बन गया, चावल बन रहा है, कड़ी पकोड़ा है भाई, नाम ही है राजमा चावल एकदम गरम गरम चावल बन रहा है। तो मैं भी अभी थोड़ा सा काम में फिर लग जाता हूँ, मैडम का भी ये लगी हुई है। चलिए फिर तो मैं निकल गया हूँ, जा रहा हूँ स्टॉपेज पे, बस टाइम हो गया है, 5-7 मिनट में पहुँच जाएंगे बच्चे। और आज चंपक का ना फेवरेट बना है कड़ी चावल। तो चलिए वो पूछेगी आके कि क्या बना है खाने में, मैं बोलूँगा परवल बना है, उनका देखिएगा फेस कैसे हो गया। परवल आ गई बस। ऐसे चलो। मैंने बताया नहीं, ये उतर के पूछेगी आज घर में क्या बना है। एज यूजुअल आज ना हम लोग बाहर गए थे तो अच्छा सा ताज़ा सा परवल देखा, तो परवल का क्यों अच्छा, आज वाला परवल अच्छा है। पूरा परवल नहीं कहता है, सीड्स निकाल दिया मम्मी ने, परवल के अंदर करेला डाला है उसको। फिर भी नहीं पसंद मुझे। आज बना है परवल। नहीं खाना परवल नहीं खाना है, परवल क्यों? क्यों ना? नहीं तो चलिए आज खाना नहीं खाएंगे हम। आज ये खाना नहीं खाएंगे क्योंकि आज बना है परवल। हैं? आज पता है क्या बना है? क्या देखिए इधर, क्या इधर देखिए क्या बना है पता है? परवल। आज बना है कड़ी चावल। आज तो फिर डबल रोटी, डबल रोटी, सॉरी डबल राइस लेंगे। पता है डबल रोटी किसको बोलते हैं? किसको? ब्रेड को बोलते हैं डबल रोटी। तो आज है कड़ी चावल। कड़ी के साथ तो रोटी मज़ा नहीं आएगा, चावल है, चावल है। तो आज हो गया एग्जाम आपका चिंपू? हाँ देखिए रोड पे डांस कर रहा है। अच्छा एनुअल डे में सिलेक्शन हो गया? तो কি কোন গানে করছিল?
हास्य गाड़ी रामैया बसवैया आज के 450 रुपीज हाँ? आज पापा को 450 रुपीज ऑनलाइन पेमेंट करने पड़ेंगे कहाँ? मेरे कॉस्ट्यूम के लिए। अच्छा, एनुअल डे का कॉस्ट्यूम, वाह। और डांस करो, दोनों ही डांस कीजिए। अजीब वो दिखा दौड़े ना। कौन सा डांस करें? ठुमक ठुमक। ये देखिए, जाओ, चलो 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 चलो। हाँ हाँ, इन लोगों का डांस तो ऐसे ही चलता रहता है। ये देखिए, आज डांस किस चीज का है? परवल के लिए? नहीं, कढ़ी चावल। आज कढ़ी चावल के लिए। सूज क्या हो गया? खुल गया? अरे ये देखिए, अरे अरे কি হয়েছে? ভালো করে ঢোকাও, ভালো করে পাঠাবো, ইয়ে করে দাও তো কেমন। ঠিক আছে, ঘরে গিয়ে করবে, ধরে থাকো दीदी भाई के। नो, इनके शूज में कुछ भी नहीं था। क्या था? नो, की पत्थर, क्या कॉकरोच? ना, वही जो छोला था कि ना तर छोला? खुचा। अच्छा, छोला और खोचा, मतलब ये चना का जो छिलका। हाँ। चलिए, गुड इवनिंग। तो एकदम बढ़िया सा पावर नैप लेने के बाद बैठ गया फिर से। कुछ छोटे मोटे कुछ 3-4 मीटिंग्स है, और साथ में ये देखिए लड्डू, श्रेया का बनाया हुआ लड्डू। तो बैठ गया हूँ। अभी मेरा बैक टू बैक रेगुलर मीटिंग चलेगा, 2 घंटे, 4 मीटिंग है, और उसके बाद फिर डिनर। तो चलिए, रिंग लाइट के सामने बैठ गया हूँ। एक्चुअली ये वीडियो मीटिंग्स होते हैं, तो इसीलिए सामने एकदम रिंग लाइट, लैपटॉप, और अभी स्टार्ट हो गया, और अभी स्टार्ट हो जाएगा बिकॉज बज गए 7। अल्प स्टार्ट करते मीटिंग, है ना। हो गया मेरा सेशन। और ये चिंपू ने ये चंपक पहले पहनी थी, फिर चिंपू ने मेरे को पहना दिया। ये देखिए, ये स्कूल में पहन के आती है, टिंग टिंग। तो अब डिनर टाइम, तो देखते हैं डिनर में क्या करना है, क्योंकि 2 घंटा मेरा सेशन था, तो एकदम चुपचाप कुछ घर का काम इन लोगों ने नहीं किया है, क्योंकि आवाज होता है तो डिस्टर्बेंस हो जाता है थोड़ा सा। तो चलिए देखते हैं, डिनर वगैरह का प्रिपरेशन करके, एकदम लाइट डिनर का प्रिपरेशन करके, फिर आज का डे कंप्लीट, और कल फिर मिलेंगे। तब तक ये चंपक और चिंपू को रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया कि बेड को साफ करो। हम लोग अभी डिनर का प्रिपरेशन कर रहे हैं, फिर डिनर करके सो जाएंगे। हाँ, वो हो गया, करो करो, हो जाएगा। वो बोले कि दीदी साफ नहीं कर रही, मैं कर रही हूँ। Bed, one fell down and bumped his head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more monkeys jumping on the bed." এটাকে এবারে আমাদেরকে 4 টাইম রিপিট করতে হবে। কই বলো, এবার তুমি বলো। कल छोटी बेटी का इंग्लिश एग्जाम है। ईवीएस का दाड़ा माँ, ईवीएस का ओरल तो हो गया है, मैथ्स और इंग्लिश दोनों रिटर्न में होगा। मैथ्स भी हो गया है, तो मैथ्स भी अच्छा ही किया है, क्योंकि जिस तरह से मैं पूछ रही हूँ उसने जवाब दे रहे हैं, तो मतलब ठीक ठाक है। अब तो पेपर्स मिलेगा तब पता चलेगा। और इंग्लिश है तो इंग्लिश में भी पूरा एफर्ट्स हम डाल रहे हैं कि हाँ ये भी सही से हो जाए। तो वही लास्ट टाइम तक एकदम। बोलो, हो गया डिनर? बहुत पहले। तो आप लोगों ने देख ही लिया फ्रेंड्स, दोनों बच्चे भी अभी सो ही गई है। तो उन दोनों को नहीं, चिंपू को स्पेशली कल एग्ज़ाम है। चंपक का भी है, मैथ है, तो चंपक के लिए इतना परेशानी नहीं होता है क्योंकि बड़ी हो गई है। चिंपू थोड़ा सा छोटी है ना, तो थोड़ा देखना पड़ता है, नॉर्मल सी बात है। अभी नर्सरी में ही है, इतनी भी बड़ी नहीं हो गई है ना। और उन्होंने बोला कि पापा तेल लगा दीजिए पैर में। तो अभी सर्दी का टाइम भी है और पूरा दिन दौड़ा भागा चलता रहता है इन लोगों का, तो फिर सो गई है अभी मसाज वगैरह। उन्होंने तेल लगा दिया पैर में चिंपू का, तो सो गई है। तो बस फ्रेंड्स, हमारा आंखें देख के भी समझ में आ रहा है, हमें भी बहुत नींद आ चुका है। अभी जो टाइम हो रहा है रात के 11 बज रहे हैं, तो हमें भी अभी सो जाना है, क्योंकि कल मॉर्निंग में लगभग 5:15 बजे तो मुझे उठना होता है, फिर 6 बजे सर भी उठ जाते हैं।
तो चलिए आज का फिर ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत ही जल्दी एक न्यू ब्लॉग के साथ। और आज के ब्लॉग में अगर थोड़ा सा भी कुछ अच्छा लगा है तो चैनल को प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। तो चलिए आज के लिए गुड नाइट, लव यू ऑल, टाटा।